जय मां प्रकृति। सावधान, छींकों को रोकना आईसीयू का रास्ता। छींकों को रोकना कैंसर को निमंत्रण। आईसीयू में जाने से बचने के लिए ये वीडियो जरूर देखें। अच्छा, अच्छा। आपने ये क्या हाल बना रखा है? कुछ लेते क्यों नहीं? क्या आप जानते हैं छींकें क्यों आती हैं? छींकें रोकने से लगती हैं बीमारियां। जानते हैं कैसे? आखिर क्यों छींकों को रोकना सेहत के लिए घातक? मित्रों, जाने में अनजाने में हम अपने शरीर को छींकने ही नहीं देते, हमेशा रोकते ही रहते हैं। ऐसा करके कहीं हम किसी बड़ी बीमारी को न्योता तो नहीं दे रहे? कहीं हमारे कदम आईसीयू की तरफ तो नहीं बढ़ रहे? नहीं फ्रेंड्स, घबराने की नहीं, सच को जानने और समझने की जरूरत है। शरीर की हेल्थ की इस गहरी और आसान साइंस को समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। प्रणाम मित्रों, लॉज ऑफ नेचर के अनुसार छींकें 3 कारणों से आती हैं। पहला, यदि अचानक टेम्परेचर में बदलाव आ जाए, अर्थात हम एसी वाले कमरे से बाहर निकलकर धूप में आ जाएं, जहां तेज धूप से बाहर निकलकर एकदम एसी वाले कमरे में आ जाएं, या बरसात में भीग जाएं। दूसरा, अगर नाक के द्वारा शरीर में कोई डस्ट या धूल मिट्टी प्रवेश कर जाए। तीसरा, यदि शरीर के अंदर कोई वायरस नाक द्वारा प्रवेश कर जाए। आइए अब हम तीनों कारणों की साइंस को समझते हैं। छींके आने का पहला कारण मौसम में बदलाव है, जो कि शरीर टेम्परेचर को एडजस्ट करने के लिए करता है। अगर हम एसी से धूप में आ जाएं, तेज धूप से एसी में चले जाएं, जहां बरसात में भीग जाएं, ऐसे किसी भी कारण से यदि 2 या 3 छींके आए तो समझ लीजिए यह शरीर की एक सामान्य प्रक्रिया है, आप बीमार नहीं हैं। छींके आने का दूसरा कारण, साथियों, क्या आपको पता है कि जब हमारे शरीर में नाक के द्वारा कोई डस्ट पार्टिकल प्रवेश करता है तो हमारे शरीर की श्वास नली रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर की वह श्लेष्मा झिल्ली यानी म्यूकस मेम्ब्रेन पर चिपक जाता है। हमारी श्वास नली के अंदर की ओर एक जेल जैसा पदार्थ होता है ताकि डस्ट पार्टिकल या अंदर ना जाए और हमारे फेफड़े को शुद्ध या साफ वायु मिल सके। तो भी हमें 2-3 छींकें आती हैं। ये भी शरीर की एक सामान्य प्रक्रिया है, आप बीमार नहीं हैं। छींकें आने का तीसरा कारण, यदि हमारे शरीर में नाक के द्वारा कोई वायरस प्रवेश करता है, म्यूकस मेम्ब्रेन के साथ चिपक जाता है, वहाँ पर इन्फेक्शन होता है, वहाँ का वातावरण बिगड़ जाता है। ब्रेन उसे समझता है, पहचानता है और सावधान हो जाता है। जैसे अगर हमारे घर में कुछ गलत लोग आ जाए तो घर का मालिक अपनी पूरी ताकत उनको बाहर निकालने में लगा देता है। ठीक ऐसे ही शरीर भी जोर जोर से छींके मारकर उस वायरस या डस्ट को बाहर फेंकता है और उसके कण दूर दूर तक जाते हैं। आपने यह अनुभव भी किया होगा कि उस समय व्यक्ति का अपना पूरे शरीर पर कोई कंट्रोल ही नहीं रहता। वह कहीं भी हो, कितनी ही इंपॉर्टेंट मीटिंग में बैठा हो, उसे छींकना ही पड़ता है। या तो हम जानते ही नहीं कि यह शरीर की आपातकालीन अवस्था यानी इमरजेंसी कंडीशन है। मित्रों, शरीर के अंदर श्वास नली रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के द्वारा कुछ भी गलत प्रवेश हो जाने के बाद शरीर का पहला डिफेंस है छींके आना। छींकों के द्वारा उस गलत चीज को बाहर निकालना, यानी कि छींके आना शरीर की पहली चमत्कारिक अवस्था है। जरा सोचिए, यानी कि शरीर को बनाने वाले ने कितनी मेहनत की होगी ऐसा ऑटोमेटिक प्रबंध बनाने के लिए कि अब शरीर उस वायरस को बलगम सहित पानी जैसा पतला बनाकर उसे जुकाम के द्वारा बाहर फेंकता है। जरा सोचिए, कोई तरल पदार्थ नीचे से ऊपर कैसे आ सकता है? ये है हमारे शरीर का अगला चमत्कार। हमारी नाक में से जुकाम रेशा टपकना शुरू हो जाता है। हम उसे रोकने की कितनी भी कोशिश करें, वह रुकता ही नहीं। शरीर का यह दूसरा डिफेंस, दूसरा चमत्कार ही वह आश्चर्यचकित अवस्था है जो कि हमारी भलाई के लिए, शरीर की सफाई के लिए मां प्रकृति द्वारा दी गई है। किंतु हम तो शरीर की उस साइंस को ना ही जानते हैं और ना ही मानते हैं। हम यानी आजकल का समझदार इंसान इस अवस्था को, जुकाम को कोई ना कोई दवाई, एंटी एलर्जिक इत्यादि लेकर बाहर निकल रही उस गंदगी, वायरस या बलगम को अंदर ही रोक देता है। ऐसा करने से छींके आना या नाक टपकना बंद हो जाता है। क्या ऐसा केवल एलोपैथिक दवाइयों द्वारा होता है? मित्रों, हम किसी भी सिस्टम या पद्धति के विरुद्ध नहीं हैं। हम आपको यह बताना चाहते हैं कि कोई भी ऐसा सिस्टम, चाहे वो एलोपैथी, होम्योपैथी, आयुर्वेदिक
या कोई भी घरेलू नुस्खा या फिर ऐसी कोई भी कोशिश जैसे कि अक्यूपंक्चर या अक्यूप्रेशर, जिनमें किसी दवाई का प्रयोग भले ही ना हो, लेकिन हमारे द्वारा किया गया ऐसा कोई भी एक्शन या दवाई जो शरीर से बाहर निकलती गंदगी को अंदर ही रोक दे, वह लॉ ऑफ नेचर, कुदरत के कानून के विरुद्ध है, ईश्वर को नहीं मानना है। क्या ये अपने ही शरीर के साथ अत्याचार या अन्याय नहीं है? कैंसर को ठीक करने का दावा करने वाली आधुनिक चिकित्सा पद्धति एक जुकाम, जिसे कॉमन कोल्ड कहते हैं, बिना दवाई के ठीक नहीं कर सकती। लेकिन बात यहीं ख़त्म नहीं होती। अब वायरस, गंदगी, जुकाम या रेशा जिसे नाक के द्वारा बाहर निकलने से रोक दिया गया, वह गले में टपकना शुरू हो जाता है। गंदगी जहाँ भी जाएगी इन्फेक्शन करेगी, तो फिर हमें थ्रोट इन्फेक्शन हो जाता है, टॉन्सिलाइटिस या गले में सूजन आ जाती है। माँ प्रकृति, मदर नेचर, जो कि बहुत दयालु है, एक बार फिर से उस गंदगी को खांसी के द्वारा बाहर निकालने की कोशिश करती है। हमारा शरीर, हमारा गला खाऊं खाऊं करने लगता है। ये है शरीर की तीसरी चमत्कारिक अवस्था, पर हमें अभी भी समझ नहीं आती। हम एंटीबायोटिक खाते हैं और गंदगी को नेचर, प्रकृति के खिलाफ जाकर अंदर ही रोक देते हैं। शरीर की इस चिल्ला चिल्ला कर बोलने वाली आवाज़ पर दवाइयों का कपड़ा बांधकर हम उसका मुंह बंद ही कर देते हैं और सोचते हैं कि खांसी ठीक हो गई। यह सब करते करते इन्फेक्शन लंग्स तक पहुंच जाता है। अब शरीर अलर्ट हो जाता है, वह अपनी सारी ताकत अपने आप को बचाने में लगा देता है। फिर हमें बुखार हो जाता है। जैसे अगर हमारे घर में ऐसी कोई गंदगी हो जहाँ ना पानी से साफ हो ना किसी और तरीके से, तो उसे जलाकर ख़त्म किया जाता है। ठीक वैसे ही हमारा शरीर इस वायरस, इस इन्फेक्शन को जलाकर ख़त्म करने के लिए शरीर का तापमान बढ़ा देता है, मतलब बुखार कर देता है। शरीर का ये तरीका भी गंदगी, वायरस, इन्फेक्शन या बलगम को बाहर निकालना ही है। यह शरीर की चौथी चमत्कारिक अवस्था है, जिसे आधुनिक मानव अब भी नहीं समझ पाता और बुखार उतारने की गोली, पैरासीटामोल इत्यादि खा लेता है और शरीर में से गंदगी बाहर निकालने के प्रयास को रोक दिया जाता है। और बात यहीं ख़त्म नहीं होती। 2-3 महीने में जब शरीर सफाई करने का प्रयास फिर से करता है, तब हम एंटीबायोटिक या अन्य किसी दवाई या नुस्खे का प्रयोग करके उसे अंदर रोकते हैं और इस प्रकार शरीर में गंदगी बढ़ती जाती है और शरीर की इम्यूनिटी पावर घटती जाती है। शरीर को पहले साधारण बुखार आते हैं, जिन्हें दवाई खाकर अंदर दबाया तो बिगड़े बिगड़े कॉम्प्लिकेटेड बुखार आते हैं, जो कि महीनों महीनों तक ठीक नहीं होते, जैसे मलेरिया, टाइफाइड, डेंगू, चिकनगुनिया इत्यादि। फिर हम इनके लिए भी दवाइयाँ खाते हैं। शरीर के अंदर गंदगी बढ़ते बढ़ते या सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट करते करते मानव सेकंड स्टेज अर्थात उन बीमारियों का शिकार हो जाता है जिनकी दवाइयाँ रोज खानी पड़ती हैं, जैसे कि हाई बीपी, शुगर, थायराइड, यूरिक एसिड, कोलेस्ट्रॉल, अस्थमा, आर्थराइटिस, पीसीओडी, इम्पोटेंसी, इनफर्टिलिटी। जब लंबी देर तक इन बीमारियों को दवाइयाँ खा खा कर अंदर दबाते हैं तो हमें थर्ड स्टेज के जानलेवा रोग आते हैं, जैसे कि हार्ट अटैक, किडनी फेलियर्स, ब्रेन हेमरेज, स्ट्रोक, पैरालिसिस, कैंसर इत्यादि। अर्थात हम कहना चाहते हैं कि जुकाम से लेकर कैंसर तक एक ही रोग है। यदि छींके आने पर, जुकाम होने पर जुकाम की गोली, बुखार होने पर बुखार की गोली, खांसी होने पर खांसी की गोली ना खाई जाए तो कैंसर हो नहीं सकता। छींकों को रोकना शरीर को स्वस्थ रखने के ऑटोमेटिक सिस्टम को रोकना है, वरना अगर हम ऐसा करते रहेंगे तो नित्य नए नए वायरस आते रहेंगे। अब आपके मन में सवाल आएगा कि जुकाम को बिना दवाई ठीक करने के लिए करना क्या है? मित्रों, बहुत आसान। जल्दी वापस चलिए अपने पूर्वजों के रास्ते पर। नज़ला, जुकाम, उल्टी, दस्त, बुखार, फोड़ा, फुंसी तो उन्हें भी आता था, पर वो दवाइयाँ तो नहीं खाते थे। तो क्या करते थे? पशु पक्षी भी दवाइयाँ नहीं खाते और सारी उम्र स्वस्थ रहते हैं। केवल वही पशु पक्षी दवाइयाँ खाते हैं जिन्हें मानव पालता है। साथियों, हमारे पूर्वज हेल्थ साइंटिस्ट थे,
साधकों, अगर आपको इस साइंस को समझना है तो पशु पक्षियों को, गाय भैंस कुत्ता बिल्ली को आप अपने घर में रख कर देखें। मानव को छोड़कर 84 लाख जीव जंतु कोई भी बीमार पड़ने पर, जुकाम होने पर, छींके आने पर एंटीबायोटिक नहीं खाता, इसीलिए उनके लिए आईसीयू भी नहीं है। तो फिर ये करते क्या हैं? हमारे पूर्वज भी अंत समय में आईसीयू या हॉस्पिटल में नहीं, बल्कि सारे काम करते करते दीर्घायु रहकर घर में ही अपने परिवार के लोगों के बीच में नेचुरल तरीके से प्राण त्याग करते थे। आज के मानव को जीना तो क्या, मरना भी नहीं आता। आइए जाने भारत के इस अभूतपूर्व अद्वितीय विद्या को, साइंस को। सभी पशु पक्षी बीमार पड़ने पर अपना भोजन छोड़ देते हैं, फास्टिंग करते हैं। हमारे पूर्वज भी ऐसा ही करते थे, क्योंकि हमारी रोग निवारक शक्ति हमारे अंदर है, दवाइयों में नहीं, जिसे हम प्राण शक्ति भी कहते हैं। शरीर के सभी कार्य इसी से होते हैं। इसीलिए जब ये खत्म हो जाती है तब शरीर निष्प्राण हो जाता है। शरीर में से गंदगी निकालने का काम भी यही करती है, पर हम दवाइयाँ खा खा कर गंदगी को अंदर बढ़ाते रहते हैं और प्राण शक्ति को सफाई का काम करने ही नहीं देते। इसको समझने का सबसे आसान तरीका है, अगर किसी की हड्डी टूट जाए तो वे दवाइयों से नहीं, बल्कि अपने आप अंदर से अर्थात प्राण शक्ति से ही जुड़ती है। जरा सोचिए, जो शक्ति हमारी इतनी सख्त हड्डी को जोड़ सकती है, क्या वो नज़ला जुकाम जैसे साधारण रोगों को बिना दवाइयों के ठीक नहीं कर सकती? उपवास, फास्टिंग के नाम से घबराइएगा नहीं मित्रों, ये बहुत ही आसान है, क्योंकि जैसे ही हमें नज़ला जुकाम बुखार आता है, माँ प्रकृति की ओर से हमारी भूख को मार दिया जाता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमारा शरीर लॉ ऑफ पावर डिस्ट्रीब्यूशन, शक्ति वितरण का सिद्धांत पर काम करता है। जैसे कि हमारे घरों में इन्वर्टर है, यदि घर में बिजली चली जाए तो ऑटोमेटिकली टीवी फ्रिज बंद हो जाते हैं और पंखे ट्यूबें चल पड़ती हैं। लेकिन अगर किसी कारण से टीवी चलाना पड़े तो हम पंखे ट्यूबें बंद कर देते हैं और टीवी अपने आप चल जाता है। ठीक ऐसे ही नज़ला जुकाम बुखार होने पर हमारी भूख को मार दिया जाता है, ताकि मानव भोजन ना खाए, शक्ति भोजन पचाने के काम पर ना लगकर पूरी की पूरी शक्ति शरीर को साफ करने में लग जाए। यह आधुनिक मानव इस साइंस को जानता नहीं। वह दवाई भी खाता है, भोजन भी खाता है और शरीर की शक्ति भोजन पचाने में लग जाती है। सोचिए, अगर आप घर की सफाई कर रहे हो और मेहमान आ जाए तो आप क्या करेंगे? मेहमान को अटेंड करना पड़ेगा, सफाई को रोक देंगे। भोजन मेहमान है, जैसे ही अंदर जाता है सफाई का काम रुक जाता है। पंजाब की एक कहावत है, जर जुकाम परौना, 3 दिन खाने को ना दो तो वापस नहीं आना। जर यानी बुखार, जुकाम मतलब जुकाम, परौना अर्थात मेहमान को यदि 3 दिन तक, बुखार को, जुकाम को और मेहमान को यदि 3 दिन तक कुछ खाने को ना दो तो ये वापस नहीं आते। मित्रों, क्या ये कहावत मैंने बनाई? मित्रों, हमारे पूर्वज हेल्थ साइंटिस्ट थे। यह विद्या भारत की है। एक दिन पूरा विश्व भारत की इस साइंस को समझेगा। भारत जगतगुरु था, भारत जगतगुरु है और भारत जगतगुरु रहेगा। दोस्तों, यदि आप बड़ी उम्र के हैं, सीनियर सिटीजन हैं, तो याद कीजिए। यदि आप यंगस्टर हैं, 25-30 वर्ष के हैं, तो अपने दादा दादी या नाना नानी से पूछिए। पहले के दिनों में बुखार आने पर पहले के वैद्य लोगों का भोजन यानी अनाज बंद करा देते थे और 1-2 पुड़िया मन की तसल्ली के लिए देते थे और उनका बुखार ठीक हो जाता था। इसके विपरीत आज बुखार आने पर खूब खाना खिलाया जाता है और सुबह दोपहर शाम मुट्ठियाँ भर भर के दवाइयाँ खिलाई जाती हैं, फिर भी महीनों कमजोरी बनी रहती है। इसके विपरीत यदि नज़ला जुकाम बुखार को प्राकृतिक तरीके से बिना दवाई के ठीक करते हैं तो शरीर डिटॉक्स होकर पहले से भी तरोताज़ा हो जाता है। शरीर की शक्ति स्फूर्ति बढ़ जाती है। हमने जाने शरीर को स्वस्थ रखने के प्रयास। 4 तरह के चमत्कार। पहला, छींके आना। दूसरा, जुकाम होना। तीसरा, खांसी होना। चौथा, बुखार आना। आइए दोस्तों, अब बिल्कुल सिंपल 4 स्टेप्स में हम समझते हैं कि छींके आने पर, नज़ला जुकाम बुखार इत्यादि होने पर इनको बिना किसी दवाई या नुस्खे के साइंटिफिकली कैसे ठीक करना है। जय माँ प्रकृति। फ्रेंड्स, लेट्स गो फॉर 4 सिंपल स्टेप्स। पहला स्टेप, पहला कदम, एनएलएस फास्टिंग करें। अरे
फास्टिंग के यानी उपवास से डरिए मत। हम आपको कोई लंबे लंबे उपवास नहीं करवाने जा रहे, बड़े ही आसान तरीके से आपकी भूख के मुताबिक ही चलेंगे। दोस्तों, आपने अक्सर ये एक्सपीरियंस किया होगा कि बुखार आने के पहले ही बुखार जैसी फीलिंग आ जाती है, जिसे हम अक्सर कहते हैं कि फीवरिश फीलिंग हो रही है, और ऐसे में भूख नहीं लगती, मुंह का स्वाद भी बिगड़ जाता है। नज़ला, जुकाम, बुखार, खांसी, गला खराब सभी हमें ये इशारा देते हैं कि माँ प्रकृति द्वारा हमारी भूख को मार दिया गया है। यही नहीं, अगर हम ज़बरदस्ती कुछ खा भी लें तो हमें खाने में स्वाद ही नहीं आता। हम ऐसा बोलते भी हैं कि मुंह का स्वाद बिगड़ा हुआ सा है, पानी भी कड़वा लग रहा है। साथियों, ये माँ प्रकृति का संकेत है कि शरीर अभी नज़ला, जुकाम, बुखार, खांसी वगैरह के माध्यम से सफाई चाह रहा है। जैसे अगर घर में सफाई चल रही हो तो मेहमान को नहीं बुला सकते, ठीक वैसे ही शरीर में सफाई चल रही हो तो भोजन नहीं ले सकते। और सिंपल सी बात, अगर आपको भूख ही नहीं लग रही और आपने नहीं खाया तो फास्टिंग से कैसा डर? तो फिर ऐसी कंडीशन में क्या करें? जल आचमन। जब तक कुछ पीने का भी दिल ना करें, 2 घंटे, 4 घंटे, आधा दिन, थोड़ी थोड़ी देर में जल आचमन करें, आपकी मर्जी के मुताबिक। कैसे? जैसे पंडित जी पूजा पाठ कराते समय करवाते हैं। चम्मच से थोड़ा सा जल आपकी हथेली पे रखते हैं, उसको आप मुंह में डाल लेते हैं, ऐसे जल आचमन करें। पानी थोड़ी थोड़ी देर में इच्छा अनुसार लेते रहें। जब आपको हल्की भूख का अनुभव हो तो फिर NLS नेचुरल ग्लूकोज फास्टिंग करें। अब आप पूछेंगे कि ये नेचुरल ग्लूकोज फास्टिंग क्या है? नेचुरल ग्लूकोज है माँ प्रकृति का वरदान, नारियल पानी। जैसे कि हॉस्पिटलाइज्ड पर्सन को जिसे मुंह से दिया गया कोई भी भोजन हजम नहीं होता, उसे आर्टिफिशियल ग्लूकोज चढ़ाया जाता है, और उसके परिवार के लोग भी सेटिस्फाइड रहते हैं कि अगर कुछ नहीं खा रहा तो कोई बात नहीं, ग्लूकोज से उसको एनर्जी मिलती रहेगी, जबकि वो आर्टिफिशियल ग्लूकोज है, उसकी मिठास भी नकली, नमक भी नकली। NLS नेचुरल ग्लूकोज, जब जब आपको भूख लगे आप नारियल पानी ले लें। अगर नारियल पानी ना मिले तो कोई बात नहीं, मैं आपको उसके सब्स्टिट्यूट बता देती हूँ। आप सफ़ेद पेठे के जूस में आधा पानी मिलाकर ले लीजिए, या फिर मौसम की कच्ची सब्जियों के रस में आधा पानी मिलाकर ले लीजिए। अगर आप ये भी लेना ना चाहें तो फिर आप मौसम की सब्जियों का उबला हुआ पानी ले सकते हैं। हाँ, छोटे बच्चे अगर ये NLS रसाहार के लिए ना माने तो उन्हें मौसम के फलों के रस में आधा पानी मिलाकर दे सकते हैं। फ्रेंड्स, आप डरिए मत, इन रसाहारों का या नारियल पानी का बस नाम नारियल पानी है, पर ये भोजन है। ये नारियल पानी जिससे आगे चलकर गोलागिरी बनने वाली है। क्या आप एक बार में पूरी गोलागिरी खा सकते हैं? नहीं। पचा सकते हैं? नहीं। तो फिर आप पूरे दिन में 3-4 बार नारियल पानी या ये रसाहार ले लेते हैं तो आपको कोई कमजोरी आ जाएगी? नहीं मित्रों, बिल्कुल नहीं। हम आपको जो भी कह रहे हैं एक्सपीरियंस से कह रहे हैं। शायद आप ये जानना चाहते हैं कि पेठा जूस और कच्ची सब्जियों के जूस कैसे तैयार होंगे। इसके लिए आप हमारी ये वीडियोस ज़रूर देखें, जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रहे हैं। और हाँ, ये फास्टिंग आप केवल 2-3 दिन के लिए करेंगे। आप देखेंगे कि 2-3 दिन में ही बिना दवाई के आप ठीक हो जाएंगे। फिर आप NLS ग्रीन चार्ट यानी कि कच्ची सब्जी पक्के फल उपवास करें। सुबह सुबह कोई भी NLS रसाहार ले लीजिए 8-9 बजे के आसपास। फिर लंच में पेट भर NLS सैलेड, शाम को फिर कोई रसाहार, और रात में पेट भर मौसम के फल। कितने दिन? 2-3 दिन। ऐसा करने से आप पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएंगे। फिर NLS येलो चार्ट, आदर्श भोजन दिनचर्या पर आ जाएं। अब चलते हैं स्टेप 2 की ओर, NLS वेट एब्डोमेन पैक। जल्दी और बेहतरीन रिजल्ट पाने के लिए NLS वेट एब्डोमेन पैक पेट की गीली पट्टी दिन में 3 से 4 बार लगाएं। बहुत सिंपल है। ये 2.5 मीटर लंबा, 1 मीटर चौड़ा कॉटन के कपड़े की पट्टी 4 तय लगा लें। रूम टेम्परेचर पानी में भिगोकर नाभि को सेंटर मानकर पेट पर लपेट लें। आधे घंटे बाद उतार दें। ऐसा दिन में 3-4 बार करें। अगर ठंड का मौसम हो तो गीली पट्टी के ऊपर एक सूखा टॉवल लपेटकर अपने कपड़े पहन लें, आपको ठंड नहीं लगेगी। पट्टी लगाने से पेट की तरफ ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाएगा और गैस, एसिडिटी, कॉन्स्टिपेशन दूर होगी, अर्थात पेट ठीक हो जाएगा। क्योंकि नज़ला, जुकाम, बुखार का सबसे बड़ा कारण
तो पेट खराब ही है। पेट की पट्टी को डिटेल में समझने के लिए हमारा ये वीडियो देखना ना भूलें। और हाँ मित्रों, एनएलएस वेट पैक, पेट की गीली पट्टी अमेज़ॉन और हमारे रोहिणी डेली ऑफिस दोनों पर उपलब्ध हैं, आप मंगवा सकते हैं। अब चलते हैं स्टेप 3 की तरफ। एनएलएस नॉन वायलेंट एनीमा। साथ को बहुत इंपॉर्टेंट, छींके, नज़ला, जुकाम, बुखार की हालत में आप दिन में 2 बार एनएलएस नॉन वायलेंट एनीमा ज़रूर लें। शायद पहली बार सुनने से लगता है कि नहीं ये तो मुझसे नहीं होगा। देखिए, अगर आप एनीमा नहीं लेंगे ठीक तो आप फिर भी होंगे, पर एनएलएस एनीमा लेने से आपकी ठीक होने की स्पीड बढ़ जाएगी। यकीन नहीं होता? करके देखिए। सोचिए, गंदगी को एनीमा से बाहर निकालना गंदा है या गंदगी को अपने अंदर लेके घूमना? डरिए मत, ये एनएलएस एनीमा नॉन वायलेंट है। इसके ग्लास और पाइप की साइज को इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि इसकी आदत बिल्कुल नहीं पड़ती। कैसे लेना है? बहुत आसान। इस ग्लास में 250 ml ताज़ा पानी भरकर 2-2.5 फुट की ऊंचाई पर टांग दें। थोड़ा सा पानी बाहर निकाल दें ताकि पाइप में एयर ना रहे। नोजल पर हल्का सा ऑयल लगाकर एनएस में इंसर्ट करें। 10-15 मिनट पानी को होल्ड करें, फिर आपको प्रेशर होगा। आप देखेंगे कि पता नहीं कब कब की गंदगी बाहर निकल जाएगी। इसका पूरा डिटेल्ड प्रोसेस वीडियो, एनीमा लेने की विधि का पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। हम लिंक आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रहे हैं। और हाँ फ्रेंड्स, ये भी अमेज़ॉन और हमारे हेड ऑफिस रोहिणी दिल्ली में उपलब्ध है। कुरियर द्वारा आपके घर पहुंच जाएगा। आइए अब चलते हैं स्टेप 4 की तरफ। मोस्ट इम्पॉर्टेंट, सन बेदिंग एंड एयर बेदिंग, सूर्य स्नान और वायु स्नान। क्यों करना है? साथ को हम जानते हैं, लकड़ी की बनी चीज़ लकड़ी से मरम्मत होती है, सोने की सोने से, कपड़े की कपड़े से। मानव शरीर 5 तत्वों से बना है और अगर इसमें कोई बीमारी अथवा रोग आ जाए तो इन्हीं 5 तत्वों से ठीक होगा। ये 5 तत्व हैं आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी। और ये किसी केमिस्ट शॉप, किसी क्लिनिक या हॉस्पिटल में नहीं, बल्कि माँ प्रकृति के पास हैं। आकाश तत्व मिलता है उपवास से, जो हमने आपको सबसे पहले बताया। आइए अब वायु और अग्नि को भी जान लें। सुबह सुबह जब सूर्य उदय होता है, सूर्य की रोशनी होती है, गर्मी नहीं, तब शरीर पर से मैक्सिमम कपड़े हटाकर शरीर पर सूर्य की रोशनी व ताज़ी हवा लगने दीजिए। कितनी देर? जब शरीर हल्का गर्म हो जाए तो धूप को छोड़ दीजिए। अगर सुबह सुबह ना कर पाएँ तो शाम को ढलते सूरज से पहले कर लीजिए। अगर तब भी ना कर पाएँ तो दिन में किसी भी टाइम कर लीजिए। लेकिन अगर धूप तेज़ हो तो सिर को कॉटन टॉवल से ढक कर रखना है। सिर पर सीधी तेज़ धूप नहीं लगानी। जैसे हमारे घर में अनाज में अगर कीड़ा लग जाए, उसे धूप दिखाते हैं, हवा लगाते हैं, वो वापस इस्तेमाल करने लायक हो जाता है। ठीक ऐसे ही हमारे शरीर को धूप दिखाएंगे, हवा लगाएंगे, ये वापस इस्तेमाल करने लायक हो जाएगा। कब तक करना है? डेली करना है। मित्रों, इस वीडियो में हमने जाना कि शरीर में छींके आना शरीर की एक स्वाभाविक नेचुरल प्रक्रिया है, नेचुरल प्रोसेस है। इसको आने देना है, शरीर को अपना कार्य करने देना है। यदि हम छींकों को नहीं दबाएंगे तो कोई भी वायरस शरीर में टिकेगा ही नहीं। बिना दवाइयों के स्वस्थ रहने के लिए इन छोटे छोटे रोगों की साइंस को समझें और इसको बिना दवाई के ठीक करना सीखें। ऐसा करने से बड़े बड़े रोग होंगे ही नहीं, और यदि वो हैं भी तो भी टिकेंगे नहीं। साधकों, हम किसी पद्धति के खिलाफ नहीं हैं। हम सभी चिकित्सा पद्धतियों का आदर करते हैं। हमारे साथ बहुत से डॉक्टर्स भी हमारे साथ मिलकर इस मूवमेंट को आगे बढ़ाने और जन जन को स्वस्थ करने में लगे हुए हैं। अगर आप भी हमारे साथ रहकर ये डिवाइन साइंस प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस करना चाहते हैं तो आइए हमारे साथ जॉइन आवर 4 days रेजिडेंशियल प्रैक्टिकल ट्रेनिंग एनएलएस ग्रेजुएट कोर्स बी योर ओन डॉक्टर। आप हमारे वीडियो सेशंस मेडिसिन फ्री लाइव देखकर भी पूरी दिनचर्या और एनएलएस वाइट चार्ट, ग्रीन चार्ट, येलो चार्ट, वेट एब्डोमेन पैक, एनएलएस एनीमा, स्पाइनल टब बाथ इत्यादि को अच्छे से समझ सकते हैं। हम आपके स्वास्थ्य के प्रति वचनबद्ध हैं। साथियों, हमारा इतिहास 150 वर्ष पुराना है। हमारे गुरुदेव ब्रह्मलीन आचार्य शेषाद्रि स्वामीनाथन जी आजीवन ब्रह्मचारी रहे। उन्होंने इस ज्ञान को इस प्रकार डिजाइन किया कि हम इस विद्या को अपने घरों में रहकर ही अपना सकते हैं। ये निष्काम सेवा गुरु शिष्य परंपरा से चली आ रही है।
अब हमारी पूरी टीम इस पवित्र आंदोलन में निस्वार्थ भाव से तन मन धन से लगी है। आप हमारी सेवाओं का लाभ अवश्य लें।